तो गाइस मैंने इंजन को ओवरऑल किया था और ओवरऑल करके इसका जो ये वाला चेन है, ये चेन और ये जो स्प्रॉकेट है पंप का, ये मैं रिप्लेस किया। तो देखिए चेन कुछ इस तरह का भांज हो गया और इसका जो स्प्रॉकेट है, स्प्रॉकेट में इसका मेन जो प्रॉब्लम हुआ था, इसका जो चेन है, चेन बढ़ चुका था। तो मैंने जो चीज़ इसमें नोटिस किया, यहाँ पे ये जो हाइड्रोलिक चेन टेंशनर है, ये चेन टेंशनर इतना दूर तक आ चुका था, मतलब चेन ढीला होके इतना दूर तक आ चुका था। तो यही इसका प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से इंजन में नॉइज़ हो रहा था। अभी इसमें मैंने चेन स्प्रॉकेट लगा दिया और इंजन को रिफिट करते हैं। करने के बाद देखते हैं इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। जो नॉइज़ प्रॉब्लम के लिए खोला था वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। चलिए इंजन को रिपीट करते हैं।